गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स. सो दिस इज आवर फोर्थ एंड लास्ट वीडियो ऑफ इन्वेंट्री कंट्रोल. एंड इन टुडेज वीडियो वी विल डिस्कस हाउ टू डिराइव द फॉर्मूला फॉर इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी एंड वी विल ऑल्सो डिस्कस द वेरियस टाइप्स ऑफ इन्वेंट्री कंट्रोल टेक्निक्स. सो टू बिगिन विद द फॉर्मूला ऑफ इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, दीज आर सर्टेन अजम्पशंस दैट वी हैव टू टेक इन कंसिडरेशन. ओके, so let us see what are these assumptions. First one is demand of product is constant. So whatever will be the demand of inventory or demand of the product, that will be constant. Whatever product the factory has to deliver to the customer, that demand will be constant. ऐसा भी होता है कि demand हमारी time to time change होती रहती है, but in order to derive the economic order quantity, the demand of the final product will be constant. Second assumption is given over here as lead time is constant. In the previous video we have seen that lead time LT is summation of two times. One was your RT, which is known as requisition time, and the other one was PT, which was procurement time. So here it is given that lead time will be constant. There will not be any change in this time. Then price per unit will be constant. Inventory carrying cost is based on average inventory. See, the carrying cost here will be based on average inventory. Okay, average inventory. Now suppose we have total Q inventory which comes whenever fresh supply comes to a factory, then that fresh supply is equal to Q in number. But when we will derive the formula for economic order quantity, in that case for calculating carrying cost, we will take average inventory. That means we will take Q by 2 inventory. Why it is taken Q by 2? Because whenever any fresh supply come in the factory, then some part of that supply goes directly into the production cycle and some part of inventory is sent to store and they are kept as inventory over there. So whatever fresh supply is coming, not all the items go in the store as inventory. Some of them are used in the production cycle and some go. So we take average inventory in calculating carrying cost because it is the average inventory or those inventory which goes in the store that are only carried. है ना, जो भी हमारा fresh supply आई उसमें से कुछ part हमारा production cycle में चला जाता है सीधे product बनने के लिए और कुछ ही part को हम carry करते हैं in store. तो जो कैरिंग कॉस्ट होगा वो हम उन्हीं क्वांटिटी के लिए कैलकुलेट करेंगे जो कि हमने ली हुई है यहाँ पे एवरेज इन्वेंटरी विच इज क्यू बाय टू. देन अनदर अजम्पशन इज गिवन ओवर हियर दैट ऑर्डरिंग कॉस्ट आर कॉन्स्टेंट. सो ऑर्डरिंग कॉस्ट विल ऑल्सो बी कॉन्स्टेंट. सो दीज आर सर्टन अजम्पशंस दैट वी हैव टू फॉलो वाइल deriving the formula for economic order quantity. Now let us see how we can derive the formula for economic order quantity. Here you can see that total cost is a sum of annual holding cost and annual ordering cost. Now we have discussed in previous video that economic order quantity is that quantity for which the total cost is minimum. है ना, हमने ये डिस्कस किया था कि जब भी हमें फ्रेश सप्लाई ऑर्डर करनी होगी फैक्ट्री में तो ईओक्यू हमारा वो अमाउंट है जो कि हमें ऑर्डर करना चाहिए. ठीक है, जब हम पूछते हैं कि कितनी फ्रेश सप्लाई ऑर्डर करें तो हमें ईओ क्यू के बराबर फ्रेश सप्लाई ऑर्डर करनी है क्योंकि जब हम ईओ क्यू के बराबर फ्रेश सप्लाई मंगाएंगे तो हमारा जो टोटल कॉस्ट होगा वो हमेशा मिनिमम रहेगा. ठीक है, तो टोटल कॉस्ट को हमने यहाँ पे दो कॉस्ट का समेशन बताया, एनुअल होल्डिंग कॉस्ट एंड एनुअल ऑर्डरिंग कॉस्ट. हो सकता है आपने जब टाइप्स ऑफ कॉस्ट पढ़े थे तो उसमें एक आपने कॉस्ट मिसलेनियस कॉस्ट या अदर कॉस्ट भी पढ़ा था. चूंकि मिसलेनियस कॉस्ट या अदर कॉस्ट इन दोनों कॉस्ट के कंपैरिजन में नेग्लिजिबल होता है, इसीलिए उसको हम टोटल कॉस्ट में कंसीडर नहीं करते हैं. तो टोटल कॉस्ट हमारा बेसिकली एनुअल होल्डिंग कॉस्ट और एनुअल ऑर्डरिंग कॉस्ट रहेगा. एनुअल होल्डिंग कॉस्ट का हमने फॉर्मूला लिया है कैपिटल क्यू बाय टू इंटू एच और एनुअल ऑर्डरिंग कॉस्ट है हमारा कैपिटल डी इंटू एस डिवाइडेड बाय कैपिटल क्यू. ओके, सो हियर यू हैव टू कीप वन थिंग इन माइंड that Q is the order quantity, H
is the annual holding and storage cost, D is your demand, and S is the cost of placing an order. Now here you will see that H is the holding or carrying cost per unit of inventory, but here S is given as total cost of placing an order. यहाँ पे ये तो लिखा नहीं कि cost of placing an order per unit है, so this is basically total cost of ordering and H is per unit cost of carrying. Okay, so here we have taken annual holding cost as Q into H by 2. Why? Because H क्या है? हमारा per unit का holding cost है, और total unit जो हम hold कर रहे हैं वो कितनी है? Q by 2, क्योंकि average inventory ही हम store में रखते हैं. जब भी fresh supply which is capital Q आता है, तो उस Q का कुछ हिस्सा तुरंत production cycle में चला जाता है, और कुछ हिस्से को ही हम store में भेजते हैं, तो उसको हमने लिया हुआ है एक average करके capital Q by 2. तो एक यूनिट का कॉस्ट अगर एच है, तो टोटल यूनिट हम कितनी कैरी कर रहे हैं? क्यू बाय टू. तो क्यू बाय टू को एच से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो वी विल गेट एनुअल होल्डिंग कॉस्ट. नेक्स्ट इज एनुअल ऑर्डरिंग कॉस्ट. अब ऑर्डरिंग कॉस्ट हमें कैसे मिलेगा? हमें पता है कि हमारी टोटल डिमांड डी है, टोटल डिमांड हमारी डी है, और कॉस्ट ऑफ प्लेसिंग ऑर्डर फॉर टोटल डिमांड हमारा कितना हो जाएगा? एस. तो एस क्या है? टोटल ऑर्डरिंग कॉस्ट है. तो पर यूनिट ऑर्डरिंग कॉस्ट कितना हो जाएगा? टोटल ऑर्डरिंग कॉस्ट को अगर हम हमारी टोटल इन्वेंट्री से डिवाइड कर दे, तो हमें क्या मिल जाएगा? एक इन्वेंट्री का ऑर्डरिंग कॉस्ट. और हमारी डिमांड कितनी होगी? डी के बराबर. डी इन्वेंट्री हमको टोटल साइकिल में चाहिए होगी, तो डी इंटू क्यू अपॉन एस. क्यू अपॉन एस हमको क्या देता है? एक क्वांटिटी का ऑर्डरिंग कॉस्ट. और जब हम एक क्वांटिटी के ऑर्डरिंग कॉस्ट को टोटल क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमको एनुअल जितनी एनुअली जितनी भी क्वांटिटी ऑर्डर करनी होगी उसका कॉस्ट मिल जाएगा. अब EOQ का फॉर्मूला आपको यहाँ पे दिख रहा है. ये फॉर्मूला हमें कैसे मिलेगा? ये फॉर्मूला हमें ऐसे मिलेगा, जब हम इस इक्वेशन को जो हमें यहाँ पे दिख रही है, इसको जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे. ये जो इक्वेशन हमें यहाँ पे दिख रही है, इसको हम क्लियरली देख लें. दिस इज द इक्वेशन दैट वी हैव गॉट फॉर टोटल या एनुअल कॉस्ट के लिए. हमें जो इक्वेशन मिली है वो ये है. अब EOQ का फॉर्मूला लाने के लिए हमको इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट करना है. वी हैव टू डिफरेंशिएट DTC विद रिस्पेक्ट टू दैट क्वांटिटी विच इज वेरिएबल. यहाँ पे अजम्पशन में हमने माना है कि हमारी डिमांड भी कांस्टेंट है, एस भी कांस्टेंट है, और होल्डिंग कॉस्ट भी कांस्टेंट है. केवल चेंज क्या हो सकती है? ये क्वांटिटी. और हमें EOQ यानी कि वो क्वांटिटी जो कि हमें ऑर्डर करनी चाहिए जब भी फ्रेश सप्लाई चाहिए, उसके लिए हम कैसे निकालेंगे? जब हम टोटल एनुअल कॉस्ट को विद रिस्पेक्ट टू क्यू डिफरेंशिएट करेंगे, तो हमें ये वैल्यू मिल जाएगी. बिकॉज यहाँ पे बाकी चीजें कांस्टेंट है, वेरी क्या कर सकती है? केवल क्यू. तो कितना हमें क्यू ऑर्डर करना है? EOQ के बराबर क्यू ऑर्डर करना है. तो इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए विद रिस्पेक्ट टू क्यू, तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा? वी विल गेट एच बाय टू. अगर इसको हम डिफरेंशिएट करें तो क्यू के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो एच बाय टू हमारा कॉन्स्टेंट हो गया, उसको हमने लिख लिया, क्यू का डिफरेंशिएशन विल बी वन. Here what you will get, D into S तो हमारा constant है, तो उसको as it is हम लिख लें. अब जब ये Q ऊपर जाता है तो ये क्या हो जाएगा? Minus 1. तो Q minus 1 का differentiation क्या हो जाएगा? Minus का sign यहाँ पे आ जाएगा, and it will become, यहाँ पे अगर हम देखें, तो यहाँ पे ये हमारा क्या बन जाएगा? This will become minus, ये D और S आपका as it is, and it will be Q square. ओके, अब इसको आप देखें, तो हमें यहाँ पे हमने assumption क्या लिया था? हम ये by definition जानते हैं कि EOQ हमें तब मिलेगा जब हमारा total cost जो हो वो minimum हो. तो इस equation को हम क्या करेंगे? Zero से equate कर देंगे, क्योंकि हमने maxima minima पढ़ा हुआ है. Minimum cost हमें कब मिलेगा? When DTC upon DQ या differentiation of total annual cost with respect to Q will be equal to zero. Minimum annual cost हमें कब मिलेगा? Total annual minimum cost हमें तब मिलेगा जब differentiation of total cost with respect to DQ को हम zero के equate करेंगे. तो यहाँ से इस equation को उठाइए, H upon 2 minus DS upon Q square is equals to zero. इसको simplify कर दीजिए, आपको ये formula मिल जाएगा. So this is how you calculate the formula for economic order quantity. Now let us see what are the different techniques of inventory control. Now inventory control techniques are basically of three types. First one is called ABC, which is always better control analysis.
In this analysis, we divide all the inventory into three parts. What are those three parts? These are category. Category A. First, we divide all the inventory into three categories. Category A, category B, category C. Now, what will happen? All the items which are in category A, they are only 10% in number. अगर हमारे 100 इन्वेंट्री है तो उसमें से केवल 10% इन्वेंट्री ए कैटेगरी में आएगी, लेकिन जो पैसा हम स्पेंड करते हैं उस पैसे का, जो पैसा हम अपनी इन्वेंट्री को परचेज करने के लिए स्पेंड कर रहे हैं, उसका 70% मनी ए आइटम को परचेज करने के लिए जाती है. बी क्या है? 20% ऑफ आइटम्स हैं और इनका इन पे इन्वेस्टमेंट भी हम 20% ही लगाते हैं. और यहाँ सी क्या है हमारे? 70% ऑफ आइटम्स हमारे सी कैटेगरी में आएंगे और यहाँ पे जो हम मनी स्पेंड करते हैं इन पे वो 10% ऑफ द टोटल मनी होता है. अब इससे हमें क्या पता चल रहा है कि जो ए कैटेगरी वाले आइटम है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है. क्यों? क्योंकि वो नंबर में तो कम है लेकिन सबसे ज्यादा कॉस्टली है और उससे कम है बी वाले एंड लास्ट है हमारे सी वाले. इसलिए हमें हमेशा इन्वेंट्री कंट्रोल जब भी करना होगा तो ये ध्यान रखना होगा कि जो ए आइटम है उस पर हम बहुत टाइट कंट्रोल रखें, यानी कि टाइम टू टाइम हम उसको चेक करते रहें, उस पर फॉलो अप करते रहें. एंड चूंकि 70% ऑफ मनी उन पे इन्वेस्ट हो रहा है तो उनको हमें बहुत ध्यान से रखना है. प्लस उनको हमें तभी ऑर्डर करना है जब हमको जरूरत है, बिकॉज दे आर वेरी कॉस्टली. अब इससे ये होगा कि जब जरूरत है हम तब ऑर्डर कर रहे हैं तो वो थोड़े कॉस्टली मिले, लेकिन ऑर्डरिंग कॉस्ट अगर बढ़ेगा तो कैरिंग कॉस्ट आपका कम हो जाएगा, बिकॉज जब जरूरत पड़े आप उसको तभी परचेज कर रहे हैं तो उनको कैरी करने की जरूरत नहीं है, तो कैरिंग कॉस्ट कम हो जाएगा. ओके, तो ए कैटेगरी में वो आइटम आए जो कि सबसे महंगे हैं, 70% ऑफ टोटल एक्सपेंडिचर उन पे जाता है, बट दे आर लेस इन नंबर. उसके बाद हम बी कैटेगरी. बी कैटेगरी को आप सफिशिएंट अमाउंट में स्टोर कर सकते हैं. और सबसे थर्ड कैटेगरी है आपकी सी कैटेगरी, जो सबसे ज्यादा रिक्वायर्ड आइटम्स होते हैं लेकिन इनपे जो अमाउंट खर्च होता है दैट इज 10%. तो इसको हम ज्यादा अमाउंट में अपनी इन्वेंट्री में रख सकते हैं बिकॉज दे आर चीप, सो वी कैन परचेज देम इन लार्ज अमाउंट बिकॉज दे आर यूज्ड आल्सो वेरी मच. तो सबसे ज्यादा हमारे पास इन्वेंट्री सी कैटेगरी की रहेगी, उसके बाद बी कैटेगरी की, और सबसे कम इन्वेंट्री, या हम ये कहें जब जरूरत हो तभी जो इन्वेंट्री हमें चाहिए, दैट विल बी ए कैटेगरी इन्वेंट्री. एंड वी हैव टू कीप अ वेरी टाइट कंट्रोल ऑन ए कैटेगरी. लेट अस सी व्हाट आर द अदर टेक्निक्स. अदर टेक्निक्स ऑफ इन्वेंट्री कंट्रोल आर VED classification. VED, here we are distributing all the inventory into three types: vital, essential, desirable. Now, vital inventories are those who, or we can say vital inventories are those which, if not available in the factory, then our production cycle will come to stand still, it will come to halt. So we need to have these inventory always available in our factory. Second one is essential. Essential items are those which has reasonable risk. Now, if they are not available, the plant does not stop, but the efficiency of operation is reduced. तो हमको सबसे ज्यादा ध्यान vital items पे रखना है कि ये हमेशा available हो, अगर नहीं होंगे तो हमारा production रुक जाएगा. Second है essential items, इनको time to time हम लेते रहेंगे. And desirable items वो items हैं जो अगर ना भी हो तो बहुत फर्क नहीं पड़ने वाला. So they may be stocked very low or not stocked. So these are not very essential. तो ये अगर बहुत कम भी हो तो चलेगा. Now let us see what is the third category. यहाँ पे ये दिखाया गया है कि हम VED analysis और ABC analysis को साथ में भी use कर सकते हैं. Last one is FSN. FSN are fast moving inventory, slow moving inventory and non moving inventory. Now यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम आइटम की स्टडी करते हैं for 1 or 2 years. अब जो ऐसे आइटम हैं जिनको हम बहुत जल्दी जल्दी issue कर रहे हैं अपने production cycle के लिए, वो fast moving होते हैं. स्लो मूविंग वो आइटम है जो कभी कभी जरूरत पड़ती है जिनकी प्रोडक्शन साइकिल में, और नॉन मूविंग वो आइटम है जो इन्वेंट्री स्टोर में ही पड़ी रहती है, कभी हमारे प्रोडक्शन साइकिल में जाती ही नहीं है. तो इस बेसिस पे जो फास्ट मूविंग आइटम है जो हमेशा जरूरत पड़ते हैं वो ज्यादा होने चाहिए हमारे स्टोर में, स्लो मूविंग आइटम कम होने चाहिए, और नॉन मूविंग आइटम जो कि कभी कभी या रेयरली या कभी नहीं यूज होते, नॉन मूविंग आइटम जो कभी नहीं इश्यू होते, तो वो अगर हमारी फैक्ट्री में नहीं भी है तो चलेगा. So these are basically three types of inventory control techniques, and this is our last video of inventory control in which we have discussed formula of EOQ and also the three types of inventory control techniques. So that is all for inventory control chapter. Thank you so much.